अगर मैं कहूँ कि सिर्फ एक छोटी सी हिचकी आपके जिस्म के अंदर होने वाली एक बड़ी हरकत की निशानी है, तो क्या आप यकीन करेंगे? असल राज आपके सीने के नीचे मौजूद एक ताकतवर पट्टे में छुपा है, जिसे डायाफ्रेम कहते हैं। जब आप बहुत जल्दी जल्दी खाना खाते हैं, एक ही सांस में मशरूब पी लेते हैं या हवा ज़्यादा निगल लेते हैं, तो डायाफ्रेम अचानक सिकुड़ जाता है और इसी लम्हे आपकी आवाज़ की नाली बंद हो जाती है। तब हिक की आवाज़ पैदा होती है। इसीलिए आहिस्ता आहिस्ता पानी पीना या चंद लम्हों के लिए सांस रोकना बाज़ औक़ात हिचकी रोकने में मदद कर सकता है। तो अगली बार हिचकी आए तो घबराएं नहीं, ये अक्सर सिर्फ आपके जिस्म का एक आर्जी रिएक्शन होता है। ऐसी ही दिलचस्प बॉडी फैक्ट्स के लिए फॉलो करना ना भूलें।